يقرأك السلام ويخص من تحيتي والإكرامي ويقول له لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبرية ولا أرضا بدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضوية ولا فلكا يدور ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا تسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي وأذن لي أن أدخل معكم فهل تعزن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليه السلام يا أمين وهي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل ومعنا تحت كسائي فقال لي أبي إن الله قد أوحي إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال لي أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوس هذا تحت الكسائي من الفضل عند الله فقال النبي والذي بعثني بحق نبيا واصطفاني برسالة نجل ما ذكر قبلنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال ليهم إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال بي رسول الله صلى الله عليه وآله ثانيا يا علي والذي بعثني بحق نبي واصطفاني من رسالة نجل ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيه مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله وحاجته فقال علي إذا والله فزنا وصعدنا وكذلك وشيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة اللهم صل على محمد Wow.
पाए मौसम
جس طرح پائے مور سلیمان ہر دم سکینہ لاتی تھی واسطے خالی کٹورے اصغرے خالی کٹورے اصغرے کے ساتھ ہے حلال میں تو یہ حکم رسول ہو کہ فاطمہ سر پیتی رہی پیاسے حسین زبا ہوئے پیاسے حسین زبا ہوئے ماں کے سامنے پہنچے مظلوم کا یہ ماتم ہے فاطمہ یہ رونے کو یہ کس کا غم ہے ننگے سر ساتھ ہورے بھی عجب عالم ہے رونے والوں سے یہ ارشاد کی تو پہم رونے والوں سے یہ ارشاد کی تو پہم رونے والو تمہیں رونے کا سلا دینے کو فاطمہ یہ تم سب کو دعا فاطمہ یہ تم سب کو دعا اے عزادارو تمہیں خالق اکبر کی قسم کون مظلوم ہے وہ تم کو پیغمبر کی قسم نام لو اس کا زبان سے تمہیں حیدر کی قسم بے زباں اصلیاں والے علی اصغر کی قسم بے زباں اصلیاں والے رو کے کہہ دو کہ کوئی بے قص و مفہوم نہیں جز حسین ابن علی جز حسین ابن علی یہی مظلوم مدینے کا ہے رہنے والا ایک سیدانی نے فاقوں میں جسے تھا پالا نیر برجے امامت کا یہی ہے حالا ایک بے کس پہ ستم ہے یہ فلک نے نالا ایک بے کس پہ ستم ہے یہ فلک نے نالا صبح سے عصر تلک گھر کو لٹایا اس نے مر گئے سب تو غلام نہ کٹایا مر گئے سب تو غلام نہ کٹایا پیغمبر کے مدینے کا مسافر ہے یہی اپنے نانا کی لہت کا بھی مجاور ہے یہی جس کو پانی نہ ملا تا دم آخر ہے یہی جس پہ صدقے ہوئے ایوب یہ سرور ہے وہی جس پہ صدقے ہوئے ایوب یہ سرور ہے بے کس و بے وطن و تشنا دہن کہتے ہیں اسی مظلوم کو محتاج کفن کہتے ہیں اسی مظلوم کو محتاج کفن کہتے ہیں یا حسین آپ کی مظلومی و غربات کے نثار سر کو کٹوا دیا شان سے ہمت کے نثار تہ خنجر بھی کیا سجدہ عبادت کے نثار ننگے سر دیکھا نہ ہمشیر ننگے سر دیکھا نہ ہمشیر کو غیرت کے نثار ہو فدا آپ پہ ہوا
مشکوں سے دھونے والے یا حسین آپ کے صدقے ہو یا حسین آپ کے صدقے ہو یا دیکھے اس بے قصو مظلوم کی شانِ غربت چھوٹے بیٹے کی لحد کھو دی ہے افرے ہمت کانپتے ہاتھوں سے آغا نے بنائی تربت کیا کہے کس سے کہے کیا کہے کس سے کہے چاند کو اپنے تحت خاک چھپایا ہے ابھی حسنیہ والے کو تربت میں سلایا ہے حسنیہ والے کو تربت میں سلایا ہے ابھی جو بلند بھی ہو اور تر بھی ہو شامل بزم عزا شامل بزم عزا زود بجا لاتا ہے یہ وہ سجدہ ہے جو مسجود بجا لاتا ہے حق کے زہرا کی قسم حق کے زہرا کی قسم آل نبی پہ صلوات وہ عبادت ہے جو معبود بجا لاتا ہے علی فرو بھی ہے علی حصول بھی ہے علی فرو بھی ہے علی حصول بھی ہے علی کا پیار خلد کا حصول بھی ہے گر یا علی کہنا گر یا علی کہنا گناہ ہے تو معاذ اللہ اس گناہ میں شامل تیرا رسول بھی ہے درود پڑھ دیں سبا یہ کر مجھ پہ مہربانی کہ پاس بان فلک سے کہے سبا یہ کر مجھ پہ مہربانی کہ پاس بان فلک سے کہہ دے ذرا گلستان خلد جا کر کلی کلی کی مہک سے کہہ دے وہاں پہ موجود حور و ورما اور ہر ایک ملک سے کہہ دے بشر بشر کو پیام دے دے نظر نظر کی چمک سے کہہ دے سبھی کریں دم بخود توجہ سبھی کریں دم بخود توجہ کہ میں شان آل عبا سناؤں ارے زبان کو کوثر سے پاک کر کے تمہیں حدیث قصہ سناؤں میں تھوڑا مختصر کر لوں گا اگر آپ لوگ ہے نا بلند آواز سے ایک بار اور بولیں اگر حدیث قصہ کی ترتیب آپ لوگوں کے ذہنوں میں ہے تو مجھے زیادہ آسانی ہو جائے گی آگے چلنے میں کہ یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ ان جابر ابن عبداللہ الانصاری ان فاطمۃ الزہرا علیہ الصلوۃ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ مباہل والدین کی سچی نے مباہل والدین کی سچی نے آپ جابر کو ہے بتایا کہ ایک دن حیا کا پیکر میرے گھر بقا کا پیام لایا میرا ابھی بھی میرا نبی بھی رسول حق میرے گھر میں آیا میرے طہارت قدے میں یکدم کیا ابر کرم نے سایہ زمانے سارے کے پیشوانے زمانے سارے کے پیشوانے سمجھ نسا کی امام مجھ کو ارے رحیم ہوٹوں کو دے کے جنبش کیا ادب سے سلام مجھ کو اب قال انی اجد فی بدنی ذوفا یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اپنی آزادی سے اپنی بیٹی سے کہ کہا رسالت ماب نے کر بطول مجھ پہ مہربانی کہا رسالت ماب نے کر بطول مجھ پہ مہربانی میں ذوف محسوس کر رہا ہوں مجھے اڑا دے قصائے یمانی اٹھا کے میں نے وہ پاک چادر عظیم بابا کے تن پہ تانی نبی کا چہرہ چودھویں کے چاند کے مثل تھا نورانی نبی نے بیٹی سے لے کر چادر زمانے بھر کو بتا دیا ہے نبی کے نزدیک سیدہ فاطمہ کی چادر میں بھی شفا ہے درود پڑھیں
बाद फमकान तिल्ला साथ हम वैज़ा बेगरद हसन कदा वाला वकाल सलाम उलैकी या अम्मा हो फ़कुल तो वलैक सलाम हो या कुरत आयनी व समरत फ़ौदी फ़काला या अम्मा हो इन्नी अशम्मो इंद के राय हतन तैयबतन कांदा राय तो जदी रसूलुल्लाह। ये तरतीब आप लोग मेरे साथ है ना। फिर एक लम्हे के बाद आया, मेरा नफीसुल कलाम बेटा, जमाने भर से हसन मुदब्बिर अजीम नासिर इमाम बेटा। किया जो उसने सलाम मुझको, कहा मैंने बसत एहतराम बेटा, मेरी आंखों के नूर दिल के समर अलैका सलाम बेटा। हसन हुए इस तरह से गोया, कि नबी के कदमों को चूमता हूँ। अरे बताएं अम्मा कहाँ है नाना, मैं उनकी खुशबू को सूंघता हूँ। फ़कुल तो नाम इन्ना जद्दा का तह तल के सामने, आका तारीफ फरमाती हूँ कि वो सामने किसा के नीचे दुरूद बड़े मोहम्मद फ़कुल तो नाम इन्ना जद्दा का तह तल के साथ कि वो सामने किसा के नीचे बताया मैंने, तुम्हारे नाना वो सामने हैं किसा के नीचे। किया हसन ने सलाम उनको अदब से आंखें झुका के नीचे। फिर उसने शाहे उमम से पूछा ये जिल्ले रब्बे औला के नीचे, हुजूर घरों मुझको इजाजत मैं भी आऊं किसा के नीचे। हुजूर बोले हौजे कौसर के साहिब इख्तियार तुम ही हो, सलाम तुम पर जरूर आओ मेरे चमन में बहार तुम हो। फिर एक लम्हे के बाद घर में आया जमीन करबल का जहन आया। वो दिल का मेवा नजर की ठंडक हसन का भाई हुसैन आया। किया जो उसने सलाम मुझको मेरी तबीयत को चैन आया। दिया जवाब सलाम मैंने कि है मेरा नूर ऐन आया। हुसैन बोले कि फजा है मौतर लग रहा है यहाँ है नाना, अरे इरम की खुशबुएं आ रही हैं, बताएं अम्मा कहाँ है नाना। और दुरूद पढ़े मोहम्मद आप लोग मेरे साथ चलेंगे तो मैं ना पढ़ लूँगा। अच्छा मुझे कैसे पता चलेगा आप लोग मेरे साथ चल रहे हैं? फिर एक लम्हे के बाद घर में अमीन राजे वही को देखा। खड़ी हुई एहतराम को मैं जमाने भर से अली को देखा। अली ने मुझ पे सलाम भेजा तो मैंने नूरे जली को देखा। दिया जवाबे सलाम मैंने मुसर्रतों से अली को देखा। अली ये बोले मकामे खुशबू बसी हुई है क्या मुस्तफा मकी है, अरे हमारा दिल हमसे कह रहा है तुम्हारे बाबा यहीं कहीं है। दुरूद पढ़े मोहम्मद बताया मैंने किसा के नीचे सजी हुई एक अंजुमन वहां है। हमारे जन्नत नजीर घर में बनी हुई एक अदन वहां है। इसीलिए है फजा मौतर के नूरियों का चमन वहां है। रसूल भी हैं हसन भी है, हमारा बेटा हुसैन वहां है। अली नबी के करीब जाकर अदब से बोले सलाम आका, अरे किसा में आने को जी है चाहता मुझे अता हो मकाम आका। अली से खैरुल वरा ये बोले कि मिजाज रहमत की जिंदगी हो, मेरे अलम को उठाने वाले उदास लम्हात में हंसी हो। शरीयत ज़र्फ़ का सहीफा मेरे खलीफा अखी वसी हो, अरे किसा में आने से कौन रोके तुम्हें के तुम तो अली वली हो। दुरूद पढ़े मोहम्मद बतूल कहती हैं फिर मैं बाबा के पास जाकर अदब से बोली।
बतूल कहती हैं, फिर मैं बाबा के पास जाकर अदब से बोली, सलाम करके रसूल हक को शरीयतों के मतब से बोली, मुझे हो इजाज़त मैं भी आऊँ, मुझे हो इजाज़त मैं भी आऊँ, मैं शहंशाह अरब से बोली, इस अनजुमन में जगह आता हो मैं बेसहारों के रब से बोली। अब जो कुछ अब तक मैंने पढ़ा है और जो कुछ आपने अब तक सुना है उसके ऊपर ये आखिरी शेर जो है ये भारी पड़ता है, अगर हक बने तो बोलिएगा। रसूल बोले सलाम तुम पर, मैं आज खत्म रसूल ना होता, अरे किसा तनी ही तेरे लिए है, तू जुज ना होती मैं कुल ना होता। सब मिल के बुलंद आवाज से नारे हैदरी। अस्सलाम वालेकुम। चंद ज़रूरी अलामत, जैसा कि आपको मालूम है क़िबला हुज्जतुल इस्लाम अल्लामा सैयद रज़ी जाफ़र नक़वी साहब की मजलिसों के सिलसिले की आज आखिरी मजलिस है और मैं मासूम इंतज़ामिया की जानिब से क़िबला अल्लामा साहब का इंतहाई ममनून मशकूर हूँ कि इन्होंने अपनी तमाम तर मसरूफियात के बावजूद इस अदा खाने में आके मजलिसों से खिताब किया और खुदा बंदे आलम से दुआ को हूँ कि मौलाना साहब की सेहत यूं ही रहे, अच्छी रहे और इसी तरह आलम इस्लाम की खिदमत करते रहें। नेक्स्ट वीक से जनाब मौलाना रज़ा पाशा साहब की मजलिसों का सिलसिला इस अदा खाने में जुमेरात जुम्मा और हफ्ते को बाद नमाज मगरबैन ठीक 8 बजे शुरू होगा। आप तमाम मोमिन से दरख्वास्त करूँगा कि इसमें शिरकत करें। नेक्स्ट सैटरडे को हज़रत इमाम अली ज़ैनुल आबदीन अलैहिस्सलाम के शहादत के सिलसिले में बाद ख़त्म मजलिस ताबूत बरामद होगा। आप तमाम मोमिन से इसमें शिरकत की इस्तदा है। और आखिरी दरख्वास्त, जिन मोमिन ने मासूम की मेंबरशिप फ़ी अभी तक नहीं दी है उनसे दरख्वास्त करूँगा कि अपनी अपनी मेंबरशिप फ़ी मासूम इंतज़ामिया तक पहुँचा दें और आपके एहतियात की हमें ज़रूरत है। आपसे दरख्वास्त है कि अपने अपने एहतियात मासूम इंतज़ामिया तक पहुँचा दें। अब मैं डॉक्टर अबरार मेहंदी प्रेसिडेंट ऑफ मासूम से दरख्वास्त करूँगा कि वह आपके सामने आके 2 मिनट को अपना पैगाम पहुँचाए। सलवा grace of God, Chahda Masumin. We are pleased to announce that inshallah the closing of the new center will be this following Tuesday in the morning. You know, this closing took our lot of time. We were busy in doing this. There may be some mistakes we might have done. You know, you have to overlook our mistakes. We might not have done properly what we do. We push up, we say yada. So we tried our best. There may be some mistakes from all our executive committee members. So you have to overlook and excuse us for that. So now, by the grace of God, Maulana Hujjatul Islam Razi Jafar Sahib is going to stay here on Tuesday. So inshallah, we'll have a majlis in the new center on this Tuesday at 8 p.m. Maulana will enlighten more about this. So again, I request you kindly, inshallah, on next coming Sunday, there's a general body. We want you all to present here. Please come. Please don't say that, oh, it's general body. No, you have to come here. Inshallah, we are going to give all the details. And then for ratification, we appreciate your support. We request you kindly, please tell your friends, all the family members, to be here on Sunday at 3 o'clock, which is general body. Please, again, we request you, don't take it lightly. It is very important.
It is your decision which makes this. We have come all the through with your general body decision. Inshallah, we will we'll get the detail about the closing and update you in the general body. Now I request Maulana Farooq Ali Hussaini sir to address you for a couple of minutes. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billah. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हज़रत सिर्फ तीन बातें आपसे कहनी है। एक तो यही कि आप हज़रत ज़रूर उसमें शिरकत करें जो मंगल को मजलिस है इंशाअल्लाह ताला, और हमारी खुशकिस्मती से रज़ी जाफ़र साहब क़िबला मौजूद हैं और वो उसमें ख़िताब करेंगे। ये हमारी बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि हिंदुस्तान के एक बहुत मुक़दस घराने और ख़िदमत गुज़ार घराने का फ़र्द जो हिंदुस्तान में भी जिनकी खिदमत चल रही हैं और पाकिस्तान में खिदमत चल रही हैं, ये हमारे लिए खुशी की बात है। बहरहाल जब काम खुलूस से होता है तो उसमें मुसलसल अल्लाह की तरफ से मदद होती जाती है। और दूसरा ऐलान ये है, हालात मेरे पेश नज़र हैं, आप घबराएं नहीं। जो भी है, मैं जो भी बात करता हूँ हमेशा, मैंने हमेशा कहा कि मैं न किसी इदारे का ज़िम्मेदार हूँ, न किसी मुसल्ले का ज़िम्मेदार हूँ, न किसी शहर का ज़िम्मेदार हूँ। बात यूनिवर्सल बेस पर होती है। अगर अच्छी बात है तो सबको पसंद आएगी उस पर। तो अक्सर जब कई खराबियाँ पैदा होती हैं तो मैं उस पर गौर करता हूँ कि इस खराबी की वजह क्या है, उसका एक छोटा सा सलूशन रखने की कोशिश करता हूँ। अब मुझे कोई हालात नहीं बयान कर रहे, आप अपने साथ लेते जाएं। दूसरा मेरा पैगाम ये आपको ये कि अगर आदमी एक चीज़ पे कंट्रोल कर ले तो काफ़ी उसके प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। वो है कि अगर आदमी लहजे पर कंट्रोल कर ले तो काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, हर मीटिंग की, हर जगह की, हर उसकी हर आपने लहजे को ज़रा ठीक। एक आदमी जब लहजा बदलता है तो बात कुछ भी नहीं होती, और सिर्फ लहजा बदलने की बिना पर कितने इख्तलाफात हो जाते हैं। इसीलिए आप एक लफ्ज़ प्यार बहुत मेरी ज़बान से दुआ में भी सुनते होंगे, इसलिए कि इस लफ्ज़ से मुझे बहुत प्यार है, लफ्ज़ प्यार से। इसलिए प्यार और मोहब्बत करना तो सबसे पहले अपना लहजा, घर की लड़ाई हो चाहे कहीं की, घर के अंदर अभी भी होता कुछ नहीं लहजा बदलने से। इसलिए आप हज़रात अपने लहजे पर कंट्रोल करने की कोशिश करें किसी भी काम के लिए। ये तो दूसरा था। तीसरा ये कि अलहमदिल्ला जब मैंने 24 ज़िलहिज को यौम मुबाहला एक तहरीक शुरू की थी, वो अलहमदिल्ला जारी, वो भी कोई उसका कोई इससे ना नहीं कि मासूम कमेटी से कर रहा, वो मेरी अकेली और ज़ाती है और अलग है। वो मेरा एक पैगाम है फॉर ऑल ओवर द अमेरिका या ऑल ओवर द वर्ल्ड। अभी मेरी लंदन से ही बात हुई तो वहाँ ही मैंने कहा कि आप ऐलान करें। वो सिर्फ मेरा मोमेंट ये कि इस्लाम, किसी ने पहले कहा था हमसे कि इस्लाम को दुश्मनों ने शायद इतना नुकसान नहीं पहुँचाया है जितना बेकार मुकदसों ने नुकसान पहुँचाया है। भेजा तकद्दस जिनके पास थे, आयतुल्लाह खुमैनी की ज़बान में तकद्दस माफ, लोगों ने जो नुकसान पहुँचाया है वो ज़्यादा है वो 7 लोगों ने, उसी के नतीजे में खारजी पैदा हुए थे। तकद्दस महाबी ने और भेजा तकद्दस ने खारजी लोगों को पैदा किया था। तो अब इस बात पे गौर करना पड़ता है। उस वक्त तो मुझे समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन अब ये बात समझ में आ रही है आहिस्ता आहिस्ता कि हाँ सच में तकद्दस ने कितना, और गौर करता रहता हूँ कि इस्लाम को किस किस तरीके से बर्बाद किया गया है। उसमें एक इस्तलाहें दी गई है, एक लंबे चौड़ा मुझे कोई तकरीर नहीं करनी चाहिए, जब आप तो साल भर सुनते ही रहते हैं। तो उसमें यह भी है कि अगर आप मसलन किसी को मुल्ला जी कहते हैं तो मुल्ला जी का मतलब होता है कि सबसे बड़ा आदमी। हमारे के शायद एक ही दो आदमी को मुल्ला कहा गया तारीख शरीयत के अंदर, लेकिन अब मुल्ला के माने बेवकूफ़ होता है ना मौलाना साहब, ये वो तो खैर ये आपको सुना हुआ जो मुझे जानते हैं साल भर सुनते हैं। तो इस तरीके से कॉन्सेप्ट जो बदले गए हैं उनमें ये भी समझ, तकवा, तकवा का मतलब बिल्कुल दुनिया को छोड़ दे। तकवा दुनिया को छोड़ने का नाम नहीं है, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक दुनिया को इस्तेमाल करने का नाम तकवा है। या तो मेरा मकसद ये है कि मैंने सिर्फ लड़कियों के लिए शुरू किया है। मेरे दोस्त कहते हैं तुम हर काम ऐसा करते हो कि बदनाम हो जाओगे, तो हम बदनामी तो हमारे डायरी के खाने में है ही नहीं। हम तो चाहते ही कि बदनाम, हमें नाम से उलझन होती है, आप तारीफ करते हैं तो हमसे उलझन होती है। बदनाम करें मुझे और खुशी होती, थोड़ा सा मुमकिन मोटा हो जाए तो गुला हो गया। हाँ बड़े ध्यान से, एक औरत है, औरत औरत लड़की कहने में इतना डरते हैं कि जैसे लगता है कि लड़की की यानी होलीनेस का तकद्दस का औरत के साथ जो तखल वो तस्वुर है लड़की के साथ पैदा नहीं हो सकता है ना। क्या भाई चलिए हमारे घर चलिए, हमारी बहन बड़ी मुकद्दस है, आपको चाय पिलाइए। मामला अगर मुकद्दस मिली तो घर का कर गया मालूम हुआ कि बहन आ रही है बेचारी बेहतरीन लिबास पहने हुए पर्दे के अंदर सामने का, ये मुकद्दस है। मुकद्दस का तस्वुर ये है कि बुढ़िया बाल सफ़ेद चूड़ीदार पैजामा लंबा जम्पर दुपट्टा, ये तो ये मुकद्दस का तस्वुर है। ये सब इसको ख़त्म करना है और हर तरीके से ख़त्म करने से हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं कि मुकद्दस लड़कियाँ बन सकती हैं। इसलिए मैंने इसमें सिर्फ 15 और 20 साल की वो लड़कियाँ जिनकी शादी नहीं हुई है उनको इसमें शामिल होना है, उनमें ही तहरीक शुरू की है पूरे तरीके से। और इसमें किसी का अभी मुझे मालूम है कि इफ़लास ज़्यादा और जो फ़कीर ज़्यादा जहन है वो न जाने कितनी बातें करेंगे, लेकिन उधर मुड़ के नहीं देखना है, उसके गवाह हम आएंगे या वो बच्चियाँ होंगी या जिनके साथ काम करेंगे। तो उसमें सिर्फ इस तहरीक का मकसद ये है कि जो जो अब ज़माना आ रहा है फ्यूचर में मैं देख रहा हूँ, कंप्यूटर के दौर में लोगों के घंटा कीमती, अब मिनट भी कीमती होने वाला है कि नहीं।
तो जो लड़कियां डॉक्टर बन रही हैं, इंजीनियर बन रही हैं, लॉयर बन रही हैं, वो जब मसरूफ हो जाएंगी तो फिर वो मज़हब का उनको मौका मिलने वाला नहीं, का नहीं है, या धोखा है क्या आप समझ रहे हैं? वो मसरूफ हो जाएंगे उधर, फिर आशूर कभी अगर आ जाए तो बहुत बड़ी बात होगी, मुस्तकबिल दिखाई देता है। तो अगर उनको अभी से इसका दो मकसद है, अगर इस तरफ मायल ना किया गया कि वो दीनी खिदमत में मुजाहिद बन के उतरे, इसलिए कि इस्लाम में कोई मिलिट्री का कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई पुलिस का कॉन्सेप्ट नहीं है, ये खलीफा है धूम ने कायम किया है मिलिट्री और पुलिस का, इसलिए कि देखिए अव्वल नमाज, दूसरे रोज़ा, तीसरे हज, चौथे ज़कात, पांचवें खुद छठे जिहाद, तो जैसे सब पर नमाज रोज़ा वाजिब, वैसे जिहाद वाजिब, हर आदमी का फर्ज है कि दफा करे इस्लाम के लिए, कोई अलग से सेपरेट बना नहीं, क्या जरूरत है, एक इबादत है। इसलिए वो उतरे, तो इसमें मैंने शुरू किया वो कलम की दुनिया में उतरे और लिखे वो मजामीन, मुझे दें। जो लोग उर्दू में लिखना चाहती हैं, मौलाना का रिसाला हिंदुस्तान से भी 100 साल से निकल रहा है, 100 साल हो चुके हैं, इनके ख़ानदान का रिसाला है, उसके साल सदी बनाई गई है, वहाँ भेज सकते हैं, और रिसालों के पते हैं, और यहाँ से इंशाल्लाह ताला शिकागो से, इरादा तो मेरा इसका हॉलीवुड में बनाने का है मरकज़, इसके लिए बात भी शुरू करा, इसलिए कि मक्के मदीने में तब्लीग की ज़रूरत नहीं, वो तो लोग देखे यार यार तो इस्लाम पुराना है, छोड़ नहीं, ऐसी ऐसी जगह जहाँ गुमराही हो वहीं के ऊपर हिदायत फैलनी होनी चाहिए, और ये कॉन्सेप्ट ख़त्म करना चाहिए कि दीन दुनिया से कोई अलग तसव्वुर। जब आदमी दीन में उतरता सोचता है हम तो कैद हो गए, कैद नहीं हुए आप, और आज़ाद हो रहे हैं, जब दीन में उतर आज़ाद हो रहे हैं। इसलिए जितनी भी लड़कियां हैं वो लिखें, और एक दो औरतों को मैं मुअय्यन कर दूंगा यहाँ के ऊपर कि वो अपना लिख कर अपने आर्टिकल्स मुहर्रम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर, शुहदाए करबला पर, चहादा मासूमीन पर, इन मज़ाहिब पर वो लड़कियाँ अभी से मायल हों। दूसरा मकसद ये है कि जब तक वो शादी करें या जब तक वो कॉलेज में पहुँचें तब तक वो लड़कियां इस काबिल हो जाएं कि वो एक नस्ल को इस्लाम के मुताबिक तैयार कर सकें, कि बच्चों को इस पैसे का दूसरा मकसद इंशाल्लाह ताला होगा आपकी दुआ से, खासतौर से तो आप हजार से, तो आप और मेरी लड़कियों से खासतौर से गुजारिश है कि जो हाई स्कूल या से उससे पहले 15-20 साल के बीच की लड़कियाँ हैं वो बिल्कुल कलम को अपना हथियार समझ के और मजामी लिख कर हमारे रोशन हुसैन साहब की अहलिया या शमीम भाई की अहलिया को दे दें, या उनकी बच्ची को, ये तीन आदमी फिलहाल हैं, उनके हाथ में दे दें, वो मजामी मुझ तक पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह उसको देख के, और अगर मजामी रसाले में नहीं छप सकेंगे इंशाल्लाह तो उसकी एक अलग किताब बना के छापी जाएगी उससे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। एक सूरह फातिहा बानी मजलिस के मरहूम रिश्तेदारों के लिए। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي الهاشمي سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المحسومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا
اللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. درود پڑھ لیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مالک دو جہاں کا ارشاد ہے کہ إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. اللہ ہی کی طرف بلند ہوتا ہے پاک و پاکیزہ کلام، والعمل الصالح يرفعه، اور عمل صالح اسے مزید بلندی عطا کرتا ہے. مالک دو جہاں کے اس ارشاد مقدس میں در حقیقت انسانی زندگی کا ایک عظیم پیغام پوشیدہ ہے کہ انسان کی گفتگو اور کلام بھی پاک و پاکیزہ ہو اور اس کا عمل بھی صالح ہو. بڑی پاکیزہ بات ابھی ہمارے برادر عزیز علی جناب مولانا فاروق علی الحسینی صاحب کا مجدو فرما رہے تھے کہ بہت سے مسائل لہجے سے پیدا ہوئے. قرآن نے بنی نوع انسان کی ہدایت اور توجہ اسی بات کی طرف منظور کرائی کہ الیہ یصعد الکلم الطیب، دیکھو جو بات اللہ کی بارگاہ میں پہنچتی ہے وہ پاک و پاکیزہ بات ہوتی. والعمل الصالح یرفعہ، اور اس پاکیزہ بات کو بھی جو شے مزید بلند کرنے والی ہے وہ عمل صالح. بات بھی پاک ہو، عمل بھی پاک ہو، اور ہم پر اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس گھرانے سے وابستہ قرار دیا کہ جن کی پوری زندگی اتنی پاک و پاکیزہ تھی کہ عرش کی بلندیوں سے ان کے لیے اعلان کیا گیا کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. مالک دو جہاں نے جنہیں کائنات میں وہ رفعت عطا کی، وہ عظمت عطا کی کہ اگر انہیں پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو بزم کائنات نہ سجائی جاتی. ابھی آپ مجلس سے پہلے حدیث کسامی فقرے سماعت فرما رہے تھے کہ مالک دو جہاں نے بزم ملکوت میں فرشتوں سے کہا تھا کہ انی ما خلقت سماء مبنیتا ولا ارضا مدحیتا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیئتا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہاؤلاء الخمسہ الذین ہم تحت الکسہ. اے میرے بزم ملکوت کے رہنے والوں، یہ پانچ ہستیاں جو آج چادر میں جمع ہیں، اگر انہیں پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو نہ دریا ہوتے نہ ان کی روانی ہوتی، نہ سمندر ہوتے نہ ان کی طغیانی ہوتی، نہ آفتاب ہوتا نہ اس کی تمازت ہوتی، نہ ماہتاب ہوتا نہ اس کی خنکی ہوتی، نہ ستارے ہوتے نہ ان کی چمک ہوتی، نہ پھول ہوتے نہ ان کی مہک ہوتی، نہ پھل ہوتے نہ ان کی مٹھاس ہوتی، نہ سبزہ ہوتا نہ شادابی ہوتی. کائنات میں کوئی روشنی نہ ہوتی اگر پنجتن کی روشنی مقصود نہ ہو. یہ کائنات صدقہ ہے انہی پانچ ہستیوں کا کہ جنہیں مالک دو جہاں نے اس کائنات میں وہ بلندی عطا کی کہ جب انسان اول خلق ہوا تو اسے مالک دو جہاں یہ تعلیم دی کہ دنیا میں جب جانا، کسی مشکل میں گرفتار ہو جانا، تو ان پانچ ہستیوں کا نام لیتے چلے جانا، مشکل تمہاری حل ہوتی چلی جائے گی. سورہ مبارکہ بقرہ میں ارشاد ہوا فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ کلمات، مالک دو جہاں کی بارگاہ سے آدم نے کچھ نام حاصل کیے، ان ناموں کے ذریعے سے اپنی دعا قبول پیش کی. فتاب علیہ انہ ہو التواب الرحیم، مالک دو جہاں نے ان کی توبہ کو قبول کیا، بے شک وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے اور بہت مہربان ہے. تفسیروں میں، ہماری تفسیروں میں بھی اور برادران اہل سنت کی تفسیروں میں بھی یہ فقرہ موجود ہے. علامہ سیوطی نے اس موقع پر 12 حدیثیں نقل کی ہیں کہ جب مالک دو جہاں نے
आदम को जो नाम तालीम किए थे वो कौन से नाम थे जिनके जरिए से उनकी दुआ कबूल हुई, तो तफसीरों में यही फकरा पाया जाता है कि आदम को ये सिखाया गया, इलाही बिहक मुहम्मद व अंतल महमूद व बिहक अली व अंतल आला व बिहक फातिमा व अंत फातिर السماوات والارض व बिहक الحسن व अंतल محسن व बिहक الحسين व अंत قديم الاحسان। ऐ पालने वाले, तुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा का वास्ता, तुझे अली मुर्तज़ा का वास्ता, तुझे फातिमा जहरा का वास्ता, तुझे हसन मुज्तबा का वास्ता, तुझे हुसैन का वास्ता है, मेरी मुश्किल को हल फरमा। गौर करने की बात है कि आदम इंसान अव्वल भी हैं, हादी अव्वल भी हैं, पहले नबी भी हैं, पहले खलीफतुल्लाह भी हैं, मालिक दो जहां। आदम को ये पांच नाम तालीम देकर दुनिया के अंदर भेज रहा है ताकि दुनिया भर पर वाजे रहे कि दुनिया वालों, जो पहला इंसान था उसे ये पांच नाम सिखाए गए, जो पहला नबी था उसे ये पांच नाम सिखाए गए, जो पहला हादी बरहक था उसे ये पांच नाम सिखाए गए, जो पहला खलीफतुल्लाह फिल अर्ज था उसे ये पांच नाम सिखाए गए, ताकि दुनिया में जो इंसान रिश्ता रखता है वो ये पेशे नजर रखेगा कि जो पहला नबी था उसने इन पांच नामों को अपनी मुश्किल में वसीला बनाया था, जो खिलाफत इलाहिया को तस्लीम करता होगा वो इस हकीकत को पेशे नजर रखेगा कि जो पहला खलीफतुल्लाह था जब वो मुश्किल में गिरफ्तार हुआ तो इसने इन पांच नामों के जरिए से मेरी बारगाह में दुआ पेश की थी, और अगर कोई इंसान हिदायत को कबूल करने वाला है तो इस हकीकत को पेशे नजर रखेगा कि जो पहला हादी बरहक था जब उसने तौबा करनी चाही तो इन पांच नामों के जरिए से मेरी बारगाह में अपनी तौबा पेश की। और अगर दुनिया का कोई ऐसा इंसान हो जो नबुव्वत को नहीं मानता, खिलाफत को तस्लीम नहीं करता, हिदायत से वाबस्ता नहीं है, लेकिन अगर दायरे इंसानियत में रहना चाहता है तो इस हकीकत को पेशे नजर रखेगा कि जो पहला इंसान था जब वो मुश्किल में गिरफ्तार हुआ तो उसने पंजतन का वास्ता दिया था, ऐ पालने वाले तुझे मुस्तफा का वास्ता, मुर्तजा का वास्ता, जहरा का वास्ता, मुज्तबा का वास्ता, सैयदुश्शहदा का वास्ता। इधर ये तौबा की दुआ जा रही है, उधर मालिक की जानिब से रहमत का नुजूल हो रहा है ताकि दुनिया पर वाज़े हो जाए कि अब आज से लेकर क़यामत तक जब बनी नौ इंसान मुश्किल में गिरफ्तार हो तो उन्हीं नामों को वसीला बनाते जाए जिन्हें नए इंसान अव्वल ने वसीला बनाया था और उसकी तौबा कबूल हो गई थी। मिल के दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद। इलैहि यसअदुल कलिमु तय्यब, पाको पाकीज़ा बात उसी तक पहुंचती है। वल अमलु सालिहु यरफ़ऊ, इंसान का अमल साले उसे मजीद बुलंदी अता करता है। कितना शाइस्ता है वो इंसान जिसकी बात भी पाक है, जिसका अमल भी पाक है, जिसकी सीरत भी पाक है, जिसका किरदार भी पाक है। उसके लिए बस थोड़ी सी तवज्जो बरकरार रखनी पड़ती है इंसानी जिंदगी में। इंसानी जिंदगी में अगर इस हकीकत को पेश नजर रखा जाए कि हर गुनाह में एक लज्जत होती है, हर इताअत में एक सख्ती होती है, चाहे दुनिया का कोई भी गुनाह हो उसमें एक वक्ती तौर पर लज्जत जरूर होती है, और कोई भी इताअत हो उसमें वक्ती तौर पर सख्ती जरूर होती है, मगर अजीजान मोहतरम जिस तरह गुनाह की लज्जत वक्ती है और उसी तरीके से इताअत की सख्ती भी आरजी है। और दूसरी तरफ इस हकीकत को पेशे नजर रखिएगा कि गुनाह में लज्जत आरजी है और मुआखज़ा दायमी है, इताअत में सख्ती वक्ती है और उसकी जजा दायमी है, और बंदे मोमिन का इम्तिहान यही है कि वो गुनाह के मौके पर उस आरजी लज्जत को पेशे नजर रखता है या दायमी मुआखजे को पेशे नजर रखता है, और इताअत के मौके पर उस आरजी सख्ती की मना पर घबरा जाता है या दायमी जजा को देखकर कदम आगे बढ़ा देता। हर आन इंसान का यह इम्तिहान है कि उसने मालिक की जमीन पर मालिक की रजा के मुताबिक कैसी जिंदगी गुजारी, अपनी आंखों को उन बातों से कितना बचाया जिनको देखना मालिक को पसंद नहीं है, अपने कानों को उन बातों से कितना बचाया जिनको सुनना मालिक को पसंद नहीं है, अपनी जबान को उन बातों से कितना बचाया जिनका कहना अल्लाह को पसंद नहीं है, अपने आदा जवारे को उन जगहों से कितना बचाया जहां पर जाना अल्लाह को पसंदीदा नहीं है। इंसान का कमाल यही है कि मालिक की रजा को हर आन पेशे नजर रखे, वो मशरिक में रहे तो अल्लाह को पेशे नजर रखे, मगरिब में रहे तो अल्लाह को पेशे नजर रखे, खलवत में रहे तो अल्लाह को पेशे नजर रखे, जलवत में रहे तो अल्लाह को पेशे नजर रखे, मैदान में हो तो अल्लाह पेशे नजर हो, घर में हो तो अल्लाह पेशे नजर हो, बाजार हो तो अल्लाह पेशे नजर हो, महफिल में हो तो अल्लाह पेशे नजर हो, तन्हाई में हो तो अल्लाह पेशे नजर हो, उनका गुलाम बन जाए जिनकी पूरी जिंदगी अल्लाह की रजा का ऐसा मजहर बन गई थी, उनके हाथ यतुल्लाह कहलाए, उनकी आंखें ऐनुल्लाह कहलाई, उनका चेहरा वजहुल्लाह कहलाया, उनकी जबान लिसानुल्लाह कहलाई, उनका नफ्स कभी नफ्स रसूल कहलाया, कभी नफ्सुल्लाह कहलाया।
शान है कि उसने हमें उस घराने से वाबस्ता करार दिया कि जिनकी अजमत और जलालत को अपनों ने भी माना और गैरों ने भी माना, जहां पर दोस्त भी आ रहे हैं और दुश्मन भी आ रहे हैं। मालिक दो जहां का हम पर अजीम एहसान है कि उसने हमें अली और औलादे अली से वाबस्ता करार दिया। मालिक दो जहां ने अपने हबीब के जरिए से बंदों को दो ही तो तोहफे अता किए हैं, और इसीलिए खत्मी मर्तबत जब दुनिया से जाने लगे तो ये दो तोहफे उम्मत को देकर गए। इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इत्रति अहले बैती, मैं तुम्हारे दरमियान दो ही चीजें छोड़कर जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब है और दूसरे मेरे अहले बैत हैं। ऐ दुनिया वालों आओ गौर करो इनकी मंजिल कितनी बुलंद है। किताब वो अता की है जिसमें कोई रैब नहीं है, और हादी वो अता किए हैं जिनमें कोई ऐब नहीं। किताब वो अता की है जिनमें कोई रैब नहीं है, और हादी वो अता किए हैं जिनमें कोई ऐब नहीं है। और इन दोनों को अल्लाह ने एक दूसरे से इतना नजदीक रखा है, इतना मुशावे बनाया है, इतना करीब बनाया है कि मुअर्रिख ने बजा तौर पर लिखा कि अगर इंसानी कमालात को अल्फाज में पढ़ना हो तो कुरान की तिलावत कर ली जाए, और उन्हीं इंसानी कमालात को किरदार की शक्ल में देखना हो तो आले मोहम्मद की जिंदगी को देख लिया जाए। आल मोहम्मद की जिंदगी को देख लिया जाए, जिन्हें मालिक दो जहां ने खुसूसी तौर पर अपनी रजा का ऐसा मजहर कामिल बनाकर भेजा कि कायनात में न पहले उनकी मिसाल पेश की जा सकती है, न बाद में उनकी मिसाल पेश की जा सकती है, और क्यों न हो, इसलिए कि सब अल्लाह के नूर के जलवे हैं। मालिक दो जहां ने जब अपने नूर को रहमत का लिबास पहनाया तो रहमतुल लिल आलमीन तशरीफ लाए, जब उसने उसी नूर को शजाअत का लिबास पहनाया तो अली मुर्तजा तशरीफ लाए, जब उसी नूर को तकद्दस का जलाल अता किया तो खातून महशर तशरीफ लाई, जब उसी नूर को उसने सुलह का लिबास पहनाया तो हसन मुज्तबा तशरीफ लाए, जब उसी नूर को सब्र का वकार अता किया तो हुसैन मजलूम तशरीफ लाए, जब उसी नूर को इबादत के तालिम में ढाला तो ज़ैनुल आबिदीन तशरीफ लाए, जब उसी नूर को इल्म का वकार अता किया तो बाकिरुल इल्म तशरीफ लाए, जब उसी नूर को सदाकत का पैगर बनाया तो जाफर सादिक तशरीफ लाए, और जब इसी नूर को बुर्दबारी का मजहर बनाया तो मुसी काजिम तशरीफ लाए, जब उसी नूर को अपनी रजा का मजहर बनाया तो अली रजा तशरीफ लाए, और जब इसी नूर को सखावत का मुरक्का बनाया तो मोहम्मद तकी जवाब तशरीफ लाए, और जब इसी नूर को बातिन की पाकिजगी का मजहर बनाया तो अली नकी तशरीफ लाए, और जब अल्लाह ने अपनी अस्करी कुव्वत को जाहिर किया तो हसन अस्करी तशरीफ लाए, और जब उसका फैसला यह हुआ कि मेरा नूर दुनिया पर गालिब आ जाए तो हुज्जत गालिब तशरीफ लाए। नूर एक है, जलवे मुख्तलिफ है, जात एक है, तजल्लिया मुख्तलिफ है, इसीलिए जमाना गौर करके देख ले, इनके अलकाब अलग अलग मिलेंगे, इनके दौर के हुक्मरान अलग अलग मिलेंगे, हुक्मरानों के अंदाज अलग अलग मिलेंगे, मगर अव्वल से लेके आखिर तक हर एक का वस्फ एक है, इल्म एक है, शजाअत एक है, सखावत एक है, फसाहत एक है, बलागत एक है, इस्मत एक है, तहारत एक है, और दोनों और सब के सब इतने बुलंद मंजिल पर फायज है कि अगर नबुव्वत को अलग कर दिया जाए तो फर्क समझ में ना आए कि ये अव्वल है या आखिर, ये अव्वल है या आखिर है, और इस कमाल बशरियत की मंजिल पर है, उस कमाल अब्दियत की मंजिल पर है, जहां दुनिया को ये शुभा हो जाए कि ये बंदे हैं या खुदा। तारीख़ बशरियत में कोई ऐसा फर्द नहीं मिल सकता। हल्लाल मुश्किलात मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस सलाम, वाला सिफात के अलावा जिसके कमालात को देखकर बंदों को ये शुभा हो कि ये बंदा है या खुदा है। इमाम शाफी जैसा इंसान ये कहकर जाए कि मा तशाफियो वले सैयदरी अली रब्बहु अम रब्बहु ला, शाफी दुनिया से जा रहा है मगर वो नहीं जानता कि उसका रब अली है या अल्लाह है, उसका रब अली है या अल्लाह है। वो कुछ कमालात जरूर देखे थे जिसकी बिना पर बंदों को ये शुभा हुआ कि ये बंदा है या खुदा है। हम पर अल्लाह के अजीम एहसानात में से सबसे बड़ा एहसान ये है कि उसने हमें अली और औलादे अली से वाबस्ता करार दिया, अली और औलादे अली से वाबस्ता करार दिया, और खत्मी मर्तबत अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
की किताबों में, बरादरान अहले सुन्नत की किताबों में भी और हमारी किताबों में भी पढ़ा जा सकता है। हर इंसान इन मसादिर का खुद मुतालिया कर सकता है कि पैगंबर ने इरशाद फरमाया, या अली अंत वशीयतों का हुमुल फायजून, अली तुम कामयाब हो और तुम्हारे शिया कामयाब। ताज्जुब है मुझे इस बात पर कि इस मगरबी दुनिया में, रोशनी की दुनिया में भी बास जगहों पर ऐसी तंजीमें कायम हो चुकी हैं जो हमारे खिलाफ अपनी जबानों को खोल रही हैं, अपनी जबानों को खोल रही हैं। लफ्ज शिया के बारे में नापाक अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं। कल तक हम ये समझते थे कि हमारी जहालत की दुनिया में जहाँ पर तालीमी तनासुब बहुत कम है वहाँ सिर्फ ये ऐलानात किए जाते हैं, मगर मुझे पिछले साल न्यूयॉर्क में आने के बाद इसका अंदाजा हुआ कि वो जहालत यहां भी दरामद की जा चुकी है और वो स्याही जो वहां के कल्बों में थी वो यहां भी पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। और ऐसे नारे लिखे जाते हैं, ऐसे नारे हमारे यहां दीवारों पर लिखे जाते हैं जिसकी बिना पर इस लफ्ज के खिलाफ उनकी कदूरत का इजहार होता है, उनके इनात का इजहार होता है। अजीजान मोहतरम, नकले कुफर कुफर नबाशद के तौर पर यह मैं फिक्रा कहना चाहूंगा कि हमारे यहां जब ये लोग जो दुश्मनान अहले बैत भी हैं, दुश्मनान इंसानियत भी हैं और दुश्मनान तीनों मजहब भी हैं, जब ये जुलूस निकालते हैं तो उनकी ज़बानों पर यही नारा होता है और जब दीवारों पर अपने दिलों की स्याही को मुंतकिल करते हैं तब भी यहां वहां यही लिखते नजर आते हैं कि काफिर काफिर शिया काफिर, ये चार ही लफ्ज़े लिखी हुई नजर आती है। बोलते हैं तो यही चार लफ्ज़े बोलते हैं और जब लिखते हैं तो यही चार लफ्ज़े लिखते हैं। लेकिन मैं अपने जवानों के लिए, अपने बरादरान के लिए कहूंगा कि इससे आप घबराइएगा नहीं, बल्कि इसको जरा गिन कर देख लीजिए। लफ्ज़े चार हैं तो इन चार लफ्जों में भी तीन काफिर हैं और एक शिया है। लफ्जे चार हैं, तीन काफिर एक शिया, हम भी यही कहते हैं, हम भी यही कहते हैं कि चारों में एक ही शिया था। दुरूद पढ़ने मोहम्मद वाले मोहम्मद का। हमें फख्र है कि हमारा नाम वो है जो मालिक दो जहां ने कभी किसी नबी के लिए लिया, कभी नबी के सच्चे चाहने वाले के लिए लिया। जब जनाबे मूसा, सूरह मुबारक कसस में इरशाद होता है, जब जनाबे मूसा अपने घर से निकले देखा दो आदमी लड़ रहे हैं, हाजा मिन शियत ही व हाजा मिन अदुव ही, दो आदमी लड़ रहे थे, एक मूसा का शिया था दूसरा मूसा का दुश्मन था। ऐ पालने वाले, जब दुश्मन के मुकाबले में दोस्त का लफ्ज आ सकता था, बड़ी वादे सी बात थी कि एक दोस्त था दूसरा दुश्मन था, तो ऐ पालने वाले जब दुश्मन के मुकाबले में दोस्त की लफ्ज आ सकती थी तो तूने यूं क्यों नहीं कह दिया कि उन दो इंसानों में जो लड़ रहे थे एक दोस्त था दूसरा दुश्मन था। मालिक दो जान ये इबारत नहीं इस्तेमाल की बल्कि अल्फाज क्या है, हाजा मिन शियत ही वहाजा मिन अदुवी, एक मूसा का शिया था दूसरा दुश्मन था। गोया कुरान ने यह वादे कर दिया कि नबी का दुश्मन तो दुश्मन कहा जाता है, नबी के सच्चे चाहने वाले को शिया कहा जाता है। दो ही इंसान थे, एक दुश्मन था एक शिया, एक चाहने वाला था एक दोस्त था, एक मोहब्बत करने वाला था एक अदावत रखने वाला था। जो अदावत रखने वाला था उसे मालिक दो जहां ने दुश्मन ही कहा, मगर जो सच्ची मोहब्बत करने वाला था, जो दिल से चाहने वाला था, उसे शिया के लफ्ज से याद किया। और ये लफ्ज इतना मुकद्दस है, कभी उस शिया के लिए इस्तेमाल किया, कभी खुद नबी के लिए इस्तेमाल किया। जनाब इब्राहिम के लिए सूरह मुबारक साफात में इरशाद हुआ, वइन्ना मिन शियतिही लइब्राहीम, इब्राहिम को मालिक दो जहां ने शिया का लफ्ज इस्तेमाल करके दुनिया वालों को तवज्जो दिलाई। ऐ दुनिया वालों याद रखो, ये लफ्ज इतना पाकीज़ा है, इतना मुकद्दस है, इतना मोतबर है कि हमने कभी नबी के सच्चे चाहने वाले के लिए इस्तेमाल किया, कभी खुद नबी के लिए इस्तेमाल किया। दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। सूरह मुबारक कसस में इरशाद हुआ कि देखा दो आदमी लड़ रहे हैं, हाजा मिन शियत ही वहाजा मिन अदू वही, एक मूसा का शिया था दूसरा दुश्मन था। फस्तगासहु लजी मिन शियतही अला लजी मिन अदू वही, जो मूसा का शिया था उसने मूसा को मदद के लिए पुकारा।
अजीब इबारत है कुरान की कि जो मूसा का शिया था उसने मूसा को मदद के लिए पुकारा, गोया इससे ये भी समझा जा सकता है कि शियों की हर दौर में खुसूसियत ये रही है जब भी किसी मुश्किल में गिरफ्तार होते हैं इलाही नुमाइंदे को मदद के लिए पुकार लिया करते हैं। मूसा के शिया ने मूसा को पुकारा तो अली का शिया अली को पुकारेगा, और अरबी में जब पुकारना हो तो या लगाते हैं और मदद के लिए अदरकनी का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। तो अगर उस वक्त के शिया ने मूसा को पुकारा होगा तो अरबी जबान में यूं कहेगा या मूसा अदरकनी। और आज के दौर में जब अली का शिया किसी मुश्किल में गिरफ्तार होगा और मौला को पुकारेगा तो यूं ही तो कहेगा या अली अदरकनी। मेरी मदद को आ जाइए। और कभी ऐसा नहीं हुआ कि इलाही नुमाइंदे को पुकारा गया और उसने मदद न की हो। क्या ऐसा कुरान में है कि जब जनाबे मूसा को उसने पुकारा फस्तगासहु लजी मिन शियातिही, जो मूसा का शिया था उसने मूसा को मदद के लिए पुकारा तो क्या मूसा ने उससे कह दिया डू योर जॉब, मियां खुद ही निपट लो मुझे क्या जरूरत है? नहीं, हरगिज नहीं ऐसा। तो आज मेरा मौला भी नहीं कह सकता कि अपनी मुश्किल से खुद ही निपट लो। नहीं, कुरान क्या कहता है फवकदहु फकदा, मूसा ने एक भूसा रसीद किया जिससे उसकी कदा आ गई, जिससे उसकी कदा आ गई। गोया जब इलाही नुमाइंदा आ जाए तो उसकी एक जर्ब काफी होती है। और इसी हवाले से शायर ने बजा तौर पर कहा इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा क्या है एक जरबे यदुल्लाही एक सजदे शब्बीर। अगर अली की जर्ब न होती तो इस्लाम फैल नहीं सकता था, और शब्बीर का सजदा न होता तो इस्लाम बच नहीं सकता। जर्बे यदुल्लाही एक जर्बे यदुल्लाही एक सजदे शब्बीरी फस्तगासहु लजी मिन शियतिही अला लजी मिन अदुवही, जो मूसा का शिया था उसने मूसा को मदद के लिए पुकारा। हम भी अपनी मुश्किलात में इलाही नुमाइंदों को पुकारते हैं, और कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने इलाही नुमाइंदों को पुकारा हो और मदद ना आई हो, मदद ना आई हो। मेरे मौला का वादा है, मेरे मौला का वादा है। और खत्मी मर्तबत अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा। ये फिक्रा तारीखों में पढ़ा जा सकता है कि हतमी मर्तबत ने मौला को मुखातब करके कहा या अली नसरतल अंबिया सिरन व नसरतनी जहरा, अली तुमने सबकी मदद की है बाकी की मदद मख्फी तौर पर की है, मेरे मुझसे कबल के अंबिया की मदद मख्फी तौर पर की है, मेरी जाहिर बजाहिर की है, जाहिर बजाहिर की है। और जब पैगंबर खुद किसी मुश्किल में गिरफ्तार हुआ तो मालिक दो जहां ने ऐलान किया नाउ दे अलियन मजहर अल अजाए, पुकारी अली को जो अजायब व गरायब का मजहर है, जिसे खुद मालिक अजायब व गरायब का मजहर कह दे। और जाहिर है इसीलिए तारीख इस्लाम की यह सच्ची हकीकत है कि कोई मारिका उस वक्त तक सर नहीं हो सका जब तक अली मैदान में ना आ गए, अली मैदान में ना आ गए। ये अली की तलवार थी जो जब चमकती थी तो पहचान पहचान कर कत्ल करती थी। सिफीन में जब मालिक अश्तर ने मेरे मौला से एक सुबह को कहा कि मौला आज की शब आपने 516 आदमियों को फिनार किया, मालिक ने जब ये फितरा कहा मौला मुस्कुराए, पूछा क्या कहना चाहते हो? कहने लगे मौला मुझे भी सआदत हासिल है कि जितने आदमियों को आपने फिनार किया उतने ही को मैंने भी फिनार किया, इसलिए कि मैं जानता हूं जब आप किसी को फिनार करते हैं तो तकबीर की आवाज बुलंद करते हैं। मौला जब आप तकबीर की आवाज बुलंद करते थे तो मैं भी आपकी तासी में आपकी पैरवी में तकबीर की आवाज बुलंद करता था और आपके दुश्मन को खत्म कर देता था। मेरे मौला ने मुस्कुराकर फरमाया ऐ मालिक ये बात अदद के एतबार से तो सही है, अदद के एतबार से तो सही है, मगर एक बड़ा फर्क मौजूद है। जब तुम्हारे सामने कोई शख्स आता था तुम सिर्फ खुदा और रसूल का दुश्मन समझ के उसे फिनार कर देते थे, मगर जब मेरे सामने कोई आता था तो मैं उसकी नस्लों का जायजा लेता था, उसकी नस्लों का जायजा लेता था। अगर मुझे उसकी नस्ल में कोई भी साहिब ईमान नजर आ जाए तो मेरी तलवार उसे छू नहीं सकती थी। ये जुल्फिकार भी कितनी बामारिफत है, ये जुल्फिकार भी कितनी बामारिफत है। और क्यों ना हो, इसलिए कि जहां से अली आए वहां
आसमानी के दो जहां ने कहा जिब्रील से कि जाओ पूरी कायनात को ये पैगाम सुना दो कि ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला दुल फका। दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले पर। ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला दुल फका। ये जुल्फिकार है जो मालिक दो जहां ने अपने नबी को अता की, अपने नबी को अता की और नबी के जरिए से वली को मिली। अब ये कयामत तक बंदगाने खुदा के सामने हक के पैगाम को नुमाया करती रहेगी। जहां से अर्श की बुलंदियों से अली आ रहे थे वहीं से ये तलवार आ रही थी और हक को बातिल के दरमियान वो मारेगा जो हर दौर में नजर आता रहेगा। अली और औलाद अली के लिए शायर ने बजा तौर पर कहा है कि दुनिया को है उस महदीए पर हक की जरूरत, दुनिया को है उस महदीए पर हक की जरूरत हो जिसकी निगाह जलजले आलम अफकार। मिल के दुरूद पढ़ ले मोहम्मद और मालिके दो जहां का एहसान है कि उसने हमें अली और औलाद अली से वाबस्ता करार दिया। ये गम हमारी जिंदगी के साथ है, हम जब तक जिंदा रहेंगे गम मनाते रहेंगे, आने वाली नस्लें गम मनाती रहेंगी, उसके बाद की नस्लें गम मनाती रहेंगी, ये दुनिया इसी तरीके से चलती रहेगी। गमे शब्बीर रुक नहीं सकता है, गमे शब्बीर रुक नहीं सकता, इसलिए कि इमाम आली मकाम ने अपनी कुर्बानी के जरिए से दीन मुस्तफ़ा को वो बका अता की है, दीन मुस्तफ़ा को वो बका अता की है कि अब कयामत तक दुनिया का कोई इंसान इस मजहब को मिटा नहीं सकता। और जब तक मजहब बाकी रहेगा इसके बचाने वाले का तज़किरा बाकी रहेगा। अकबर जैसे जवान को कैसे भूला जा सकता है, कासिम जैसे नौनिहाल को कैसे फरामोश किया जा सकता है, और मोहम्मद जैसे भांजों को कौन फरामोश कर सकता है। अब्बास अलम बरदार का आलम सारी दुनिया में उठता रहेगा और दुनिया की तरफ से खराज अकीदत पेश किया जाता रहेगा। हुसैन मजलूम की बारगाह में जिन्होंने एक दिन में 72 लाशें उठाए, एक दिन में 72 लाशें उठाए। अजीजान मोहतरम हम अपने अजीजों का गम मनाते हैं मगर हम अच्छी तरीके से जानते हैं कि हमारा कोई अजीज चला जाए, कोई बेटा किसी का बेटा चला जाए, किसी की माँ चली जाए, किसी का बाप चला जाए, किसी का भाई चला जाए, कोई अजीज चला जाए, जो गम उसके इंतकाल के दिन होता है वो उसके स्वयं पर नहीं रहता। जो स्वयं वाले दिन गम होता है वो 40वें पर नहीं होता, जो 40वें पर होता है वो बरसी पर नहीं होता। और बरस गुजर जाने के बाद तो इंसान रफ्ता रफ्ता गम को भूलता चला जाता है, गम को भूलता चला जाता है। अज़ीज़ान मोहतरम गौर कीजिएगा इस बात पर, हर इंसान अपने नफ्स से इसका सवाल करके जायजा ले सकता है कि जिसका कोई भी अजीज दुनिया से रुखसत हो गया हो, जो गम उसके इंतकाल के दिन था वो स्वयं पर नहीं था, जो स्वयं के दिन था वो 40वें पर नहीं था, जो 40वें पर था वो बरसी पर नहीं था। और बरस गुजरने के साथ साथ वक्त के साथ ये गम कम होता चला जाता है। मगर ये सिर्फ गरीब नहनवा का गम है, ये सिर्फ गरीब नहनवा का गम है। इस साल 1360 बरस मुकम्मल हो चुके हैं मगर हर साल ये गम बढ़ता चला जा रहा है। आप हर साल जायजा लेकर दे सकते हैं, हर साल मजलिसों की तादाद में इजाफा, पारगाहों में इजाफा, जुलूसों की तादाद में इजाफा, मजलिसों की रौनक में इजाफा, ये मालिक दो जहां का इंतजाम है कि देखो दुनिया का गम कम होता चला जाता है। मगर जिस गम को हमने दवाम अता किया है वो कल्ब इंसानी में हमेशा हुक्मरान की हैसियत से रहेगा। हर बच्चे में ये जज्बा है मैं हुसैन का मातम करूं, हर जवान में ये जज्बा है मैं अपने मौला का मातम करूं, मैं अब्बास का आलम उठाऊं, और ये जज्बा जिंदा रहेगा। इस जज्बे को कोई मिटा नहीं सकता है। हमारी बारगाहों में इजाफा होता चला जाएगा, अभी नया सेंटर लिया जा रहा है वहां मजीद रौनक में इजाफा होगा, वहां मजीद आले मोहम्मद का तस्करा होगा, वहां मजीद अलम उठाए जाएंगे, वहां मजीद तस्करा हुसैन का होगा। इसलिए कि सैयदा के लाल का मातम है, सैयदा के लाल का मातम है, ज़ैनब के भाई का मातम है, सकीना के बाबा का मातम है। वो बच्ची अपने बाप को अगर रोना चाहती थी तो शिमर के तमाचे थे और बच्ची का रुखसार था। अल्लाह अल्लाह अज़ीज़ान मोहतरम वो कैसा वक्त होगा, वो कैसा वक्त होगा जब नोके नैजा पर बाप के सर को बच्ची देख रही होगी।
आए, हम सारी दुनिया में देखते हैं अगर किसी घर से जनाजा उठ जाता है तो लोग घर पर ताजियत के लिए जाते हैं, तसल्ली के कलिमात कहते हैं, अगर छोटे बच्चे हों उनके सरों पर दस्ते शफकत फेरा जाता है। आपने कहीं नहीं देखा होगा कि अगर किसी बच्ची का बाप रुखसत हो जाए तो उसे तमाचे लगाए जाए, उसे तमाचे लगाए जाए। आपने कहीं मुलाहजा नहीं फरमाया होगा कि जिस घर से जनाजा उठ जाए उस घर को आग लगा दी जाए। मगर ये करबला का मैदान है, ये मोहम्मद की जुर्रियत है, ये फातिमा जहरा का घराना है, ये बीबियां जिन खैमों में जमा हैं उन्हें आग लगाई जा रही है, आग लगाई जा रही है। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है, मैंने देखा खैमे चल रहे थे और जिस वक्त खैमों से शोले बुलंद थे, मैंने देखा एक छोटी सी बच्ची चलते हुए खैमों से बाहर निकली। आलम यह था उसके दामन में आग लगी हुई थी और जैसे जैसे वो बच्ची कदम बढ़ा रही थी वैसे वैसे दामन की आग भड़कती जा रही थी। हमीद कहता है, मैंने करीब जाना चाहा मगर बच्ची ने हाथों को उठाकर फरियाद की, ऐ शेख मेरे नजदीक ना आना, मैं तेरे नबी की औलाद हूँ जिसका तू कलमा पढ़ता है, मैं उसी की औलाद हूँ। मैंने कहा, बीबी मैं किसी बुरे इरादे से नहीं आया, आपके दामन की आग को बुझाना चाहता हूँ। बच्ची ने कहा, ऐ शेख अगर मेरे साथ कोई एहसान करना चाहता है जरा मुझे नजफ का रास्ता बता। अल्लाह अल्लाह, नजफ का रास्ता बता दे। उसने पूछा, बीबी नजफ जाकर क्या करोगी? कहने लगी, तुझे मालूम नहीं है नजफ में मेरा दादा अली मुर्तजा रहता है, कब्र से निपट जाऊंगी, फरियाद करूंगी, वाजदा बाबा कसर नोके नैजा पर बुलंद किया गया। अजरकुमल्लाह, आप मुसाब हो चुके, चंद जुमलों की ज़हमत है। ये वो तारीखें हैं जब लुटा हुआ काफिला कूफ़ और शाम की मंजिलों को तय कर रहा है, कूफ़ और शाम की मंजिलों को तय कर रहा है। ये बच्ची कब तक प्यासी थी हम ये तारीख में नहीं महफूज कर सकते, लेकिन हाँ जा बजा इस बच्ची के प्यास का तस्करा ज़रूर मिलता है, प्यास का तस्करा ज़रूर मिलता है। जब कूफे से लुटा हुआ काफिला चल रहा था शाम की तरफ दवा था, उस मौके पर भी ये बच्ची अपनी फूफी से बार-बार कहती है, फूफी जान थोड़ा सा पानी मिल जाए, फूफी जान थोड़ा सा पानी मिल जाए। एक खातून अपने घर से ये मंजर देख रही थी, कमसिन बच्ची है, अपनी फूफी से कहती है, फूफी जान थोड़ा पानी मिल जाए, बहुत प्यासी हूँ। अजब नहीं कभी फुरात की तरफ रुख करती होगी, चचा को पुकारती होगी, ऐ चचा पानी का वादा करके गए थे, आपका आलम तो आया मगर आप फुरात के किनारे आराम कर रहे हैं। ऐ चचा जान आपकी भतीजी अब भी प्यासी है। शहजादी ज़ैनब ने कहा, बेटी अभी थोड़ी देर में पानी आ जाएगा, मगर बच्ची बार बार कहती है, फूफी जान बहुत प्यासी हूँ। जब उस खातून ने अपने घर से ये मंजर देखा, एक प्याले में पानी लिया, शहजादी के करीब आई, आकर बच्ची की खिदमत में पानी पेश किया, बच्ची ने पानी हाथ में लिया, अब पीना चाहती है। जनाबे ज़ैनब ने बच्ची को मुखातिब किया, ऐ बीबी पानी आ चुका है पी लेना, मगर जरा इस खातून से पूछ लो ये हमारे इस हालत में हम पर मेहरबान क्यों है, हो सकता है इसके दिल में कोई तमन्ना हो, ये तुमसे कोई दुआ कराना चाहती हो, इसलिए कि लोग मजलूमों से दुआ कराते हैं, हो सकता है इसके दिल में कोई तमन्ना हो, लोग मजलूमों के जरिए से बारगाहे माबूद में अपनी दुआ पेश करते हैं। ऐ बीबी पानी रख दो, पहले इससे दरियाफ्त कर लो, अगर इसके दिल में कोई तमन्ना हो कोई दुआ हो तो इसके लिए दुआ कर दो। उस खातून ने कहा, मेरी कोई और तमन्ना तो नहीं है मगर बीबी जब पानी पी ले तो मेरे लिए दुआ कर दे। शहजादी ने कहा, बेटा पानी रख दो, पहले इसके लिए दुआ कर दो। अल्लाह अल्लाह, तारीख कहती है शकीना ने बच्ची ने पानी रख दिया, अपने हाथों को जोड़ा, दुआ के लिए बुलंद किया। उस खातून ने कहा, मेरी पहली दुआ ये है आप दुआ करें, खुदा बंदा मेरे बच्चों को यतीम न कर, खुदा
खुदावंदा मेरे बच्चों को यतीम न करे। अल्लाह अल्लाह, जो बच्ची आलम मुसाफरत में यतीम हुई, जिसका बाबा भी मारा गया, जिसका चचा भी मारा गया, जिसका पूरा खानदान शहीद हुआ, उससे ये दुआ कराई जा रही है, खुदा इसके बच्चों को यतीम न करे। जब जनाब सकीना ने ये दुआ कर दी, उसने कहा मेरी दूसरी दुआ यह है मेरा वारिस सफर से जिंदा आ जाए। अल्लाह अल्लाह, जिस बच्ची का सारा घराना सफर में शहीद कर दिया गया, उससे ये दुआ कराई जा रही है कि मेरा वारिस सफर से जिंदा आ जाए। बच्ची ने ये दुआ भी कर दी, उस खातून ने कहा मेरी आखिरी और तीसरी दुआ यह है कि मुझे मदीने की जियारत नसीब हो जाए। अब ये वो मंजिल थी, ज़ैनब से बर्दाश्त न हो सका। शहजादी ज़ैनब ने उस खातून से पूछा, ऐ बीबी, मदीने जाकर क्या करोगी? ऐ बीबी, मदीने जाकर क्या करोगी? कहने लगी, मदीने में मेरी शहजादियां रहती हैं, मैं उन शहजादियों की मुलाकात करूंगी। जनाब ज़ैनब ने पूछा, जरा ये तो बताओ तुम्हारी शहजादियां कौन हैं? उसने कहा, कायनात में दो ही मेरी शहजादियां हैं, मोहम्मद की नवासियां, अली और फातिमा की बेटियां, ज़ैनब हैं, उम्मे कुलसूम हैं, मैं उनकी ज़ियारत के लिए जाऊंगी। रावी कहता है, शहजादी ज़ैनब ने पूछा, ऐ बीबी, तुम ज़ैनब को पहचानती हो? उसने कहा, मैं कैसे न पहचानूंगी, मैंने बड़े अरसे तक ज़ैनब की खिदमत की है, बस ये सुनना था। शहजादी ने अपने चेहरे से बालों को हटाया। ऐ बीबी, ये ज़ैनब है, नोके नैज़ा पर मेरे भाई का सार। अजब नहीं, उस बीबी ने मौला के सर को मुखातब किया होगा, अस्सलाम अलैका या अब्दुल्ला, ऐ मेरे मौला। وَالسَّيَعْلَمُ الَّذِينَ اَيَّمُنْ قَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। خداوندہ ہماری اس مجلس عزا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، بانی مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، حاضرین مجلس کو فردن فردن ان کے دینی و دنیاوی مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے، ہم سب کو محمد و آل محمد کے فرما برداروں میں شمار فرما، حسینیت کے پرچم کو ساری دنیا میں بلند فرما، پالنے والے معزز علماء کرام جو تشریف فرما ہیں ان کو صحت و عافیت کے ساتھ طول حیات عطا فرما، معصوم سینٹر کے لیے جو لوگ خدمات انجام دے رہے ہیں، ہمارے ڈاکٹر صاحب شمیم بھائی اور دوسرے ان کے تمام عوان و انصار، خداوندہ ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، نیا سینٹر جو حاصل کیا گیا خداوندہ اسے علوم محمد و آل محمد کا مرکز قرار دینا، اسے اہل بیت کے معارف کی اشاعت کا مرکز قرار دینا، اے پالنے والے ہم سب کو حسینیت کے پرستاروں میں شمار فرما، عباس علم بردار کے علم کو ساری دنیا میں بلند فرما، اے پالنے والے ماتم کی صداؤں کو قبول فرما، اے پالنے والے تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، تجھے واسطہ ہے شہیدان کربلا کا، تمام مقدس مزارات کی حفاظت فرما، ہم سب کو ان کی زیارت کا شرف عطا فرما، پالنے والے جملہ حاضرین کو فردن فردن ان کے دینی و دنیاوی مقاصد میں